वेलकम फ्रेंड्स, प्राइम टेलीकॉम में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये मेरे पास Redmi Note 4 सेट है और इसमें जो प्रॉब्लम है, इसमें साउंड नहीं आ रहा है बिल्कुल भी, ना ही यहाँ ऊपर वाले स्पीकर में और ना ही इसमें यहाँ ये जो नीचे हमारा लाउड स्पीकर होता है इसमें दोनों में कोई भी साउंड है वो नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि हम कैसे इसको ठीक करेंगे और इसमें जो प्रॉब्लम है वो किस चीज़ की है। तो ये मैंने इसका बदल के भी देख लिया, लेकिन फिर भी साउंड है वो नहीं आ रहा है। ये जो स्पीकर है ये भी मैंने चेक कर लिया, लेकिन कोई भी साउंड इसके अंदर नहीं है। और फ्रेंड्स, जैसा मैं अभी आपको बताऊं तो ये देखिए, यहाँ पर जो बैटरी के कनेक्शन किए गए हैं पहले से ही, तो मैंने इसको अभी तक नहीं छेड़ा है। और इसमें जो प्रॉब्लम है वो पहले इसमें काफ़ी टाइम पहले इसमें वूफर यूज़ किया गया था, लेकिन तब कोई प्रॉब्लम नहीं थी इसके अंदर। तो बाद में तो इसमें कोई प्रॉब्लम आई है, जिससे इसमें साउंड की प्रॉब्लम है, ना ये चल रहा है स्पीकर, ना ही आपको ऊपर वाला रिसीवर होता है ये इसमें काम कर रहा है। और जैसे मैं आपको सेटिंग्स खोल के देखिए, ये यहाँ पर चेक करवाऊँ इसकी साउंड की सेटिंग, साइलेंट मोड है, ऑफ है। और देखिए रिंग वॉल्यूम है वो बिल्कुल फुल है। और देखिए मैं यहाँ पर इसे तेज़ भी कर रहा हूँ तो कोई भी आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा होगा इसका, ये देखिए। और देखिए रिंगटोन है जो इसकी, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ प्ले करके। देखिए यहाँ पर आपको ये मैंने सिलेक्ट की तो ये आपको कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, ये प्ले हो रही है ऐसे नीचे से, कोई भी साउंड नहीं है। तो इसके अंदर तो कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके पीछे की तरफ, ये यहाँ पर इसकी ये पावर IC है और इसका जो नंबर है PM8953, ये इसकी PM IC है। तो इसको जो मैं चेंज करने वाला हूँ, इसकी जो साउंड की प्रॉब्लम है उसके लिए इसको मैं क्यों कर रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है एक इसकी स्पीकर के लिए, जो यहाँ नीचे वाला ये इसका स्पीकर है, रिंगर भी कह सकते हैं इसे, लाउड स्पीकर भी कह सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं छोटी सी IC है यहाँ पर। तो ये जो है इसकी ख़राब नहीं है। वो क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप सप्लाई चेक करेंगे तो आपको प्रॉपर सप्लाई मिल रही है, प्रॉपर वोल्टेज है वो यहाँ पर आ रहा है, लेकिन फिर भी इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो मैं इस वीडियो में ये जो इसकी IC इसको चेंज करके देखने वाला हूँ और देखता हूँ कि इसके साउंड की प्रॉब्लम है सॉल्व होती है या नहीं होती है। इसके लिए आपका इसके स्कीमेटिक है उसको भी पढ़ सकते हैं, साथ ही आपको वैसे भी नॉलेज हो जाता है कि ये जो IC है इसमें इसका साउंड है वो होता है, इसके अंदर से जो है साउंड की इंटीग्रेशन करी हुई है। तो इसको मैं अभी चेंज करके देखने वाला हूँ। और फ्रेंड्स, मेरी वीडियो है काफ़ी लंबी बन जाती है, तो इसलिए ज़्यादा लंबी ना बने। आप मेरी जो दूसरी वीडियोज हैं, जैसे मैंने उसे एक में बताया कि आप MI के फ़ोन में IC कैसे लगाएं, एक वीडियो मैंने ये भी डाल रखी है, आप वो भी देख सकते हैं किस प्रकार से आपको IC लगानी है। तो अभी मैं जो है इसको यहाँ पर उतारने वाला हूँ। देखिए फ़ोन ऑन है अभी, और जैसा आप देख सकते हैं इसमें ये भी आप देख सकते हैं यहाँ पर जंपर लगे हुए हैं। तो मैं अभी ये जो IC है इसको उतारने वाला हूँ और इसके जगह पर ये मैंने देखिए नई तो अभी मेरे पास नहीं है IC, लेकिन देखिए ये जो है IC सेम यही है और इसको मैं इसकी जगह पे अभी लगाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इसको चलिए पहले मैं ऑफ़ कर लेता हूँ। ऑफ़ करने के लिए यहाँ पर ये जो जंपर लगे हुए हैं बैटरी के, इनमें से जो V-बैट, ये यहाँ पर एक जंपर लगा हुआ V-बैट के नाम से है। बैटरी का जो प्लस पॉइंट है वो होता है ये, इसको मैं यहाँ से हटा दूंगा तो फ़ोन है हमारा ऑफ हो जाएगा। तो मैं ये यहाँ से सिर्फ एक जंपर है ये हटा रहा हूँ, जिससे कि ये फ़ोन है हमारा ऑफ हो जाएगा। तो देखिए जो फ़ोन है अब हमारा ऑफ हो गया है। इसको मैं थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ, कहीं पर ये शॉर्ट ना हो जाए। और अब जो है देखिए फ़ोन है वो हमारा ऑफ हो गया है। ये देखिए बटन दबा रहा हूँ तो भी कुछ नहीं हो रहा। तो अब जो है ये जो IC है इसको मैं ऐसे कैसे रिमूव करने वाला हूँ। तो चलिए इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। और हाँ, इसमें जो लगाने की प्रोसेस है वो मैं अभी आपको नहीं बताने वाला, मैं इसको भी सिर्फ रिमूव करके ही आपको दिखाने वाला हूँ। और लगाने की प्रोसेस है अगर आपको देखनी है तो मैंने काफ़ी वीडियो बनाई है जिसमें मैं आपको ऐसे लगाते हुए भी दिखाता हूँ, कैसे मैं उसे उतारता हूँ, कैसे साफ़ करता हूँ, वो सारी प्रोसेस है मैं उसमें आपको दिखाता हूँ। तो ये अभी जो है मैं IC है इसे रिमूव करूँगा मदरबोर्ड के अंदर से। उसको रिमूव करने के बाद में मैं इसे अभी साफ़ करूँगा पूरे को। और जब मैं आपको इसमें IC लगाऊँगा, लगाने से पहले मैं इसकी जो कंडीशन है इसको साफ़ करके बिल्कुल अच्छे से तब आपको दिखाऊँगा। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। कमेंट में आप अगर मेरे से कोई क्वेश्चन पूछेंगे तो मेरी पूरी कोशिश होगी कि उसके बारे में आपको बताऊं।
आप चाहते हैं कि मैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे या फिर किसी पर्टिकुलर पार्ट पे वीडियो बनाऊं, तो अब वो भी मुझे कमेंट करके बताएं ताकि आपकी हेल्प कर सकूं मैं। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये देखिए अभी जो मैं आईसी है वो भी उतारने वाला हूँ। इसकी मदरबोर्ड के अंदर से इसे हम रिमूव करेंगे। तो अभी मैं इसे हीट कर रहा हूँ हल्का हल्का। एयर है वो मैंने 2 से 3 के बीच में रखी है। जो डिजिटल आती हैं एसएमडी, उसमें आपको एयर है वो 100 भी मिल जाएगी। तो आप अपने अकॉर्डिंग इतनी एयर रखनी है कि अगर जो साइड वाले कंपोनेंट्स हैं वो इस एयर से हिलने नहीं चाहिए। सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है, इतनी एयर रखिए। टेम्परेचर है वो आपको रखना है 350 से 400 के बीच, जो नॉर्मल एसएमडी आती हैं। और जो हाई एंड एसएमडी हैं उसमें आप 300 के आसपास रख सकते हैं। तो देखिए ये जो मैंने अभी इसकी निकाल दी है, ये आईसी है, तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। और इसकी जगह पर ये मैंने जो आईसी है देखिए, ये मैंने दूसरी सेट में से निकाल के ये मैं इसके अंदर लगाऊंगा। तो फ्रेंड्स अभी मैं थोड़ी सी वीडियो स्किप कर रहा हूँ। ये जो मैंने यहाँ पर, जैसा आप इसमें देख सकते हैं, कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की, जो हमने आईसी यहाँ से रिमूव की है। तो मैं ये सारे जो पॉइंट्स हैं इनको साफ कर लेता हूँ और साफ करने के बाद में मैं आपको दिखाऊंगा। और ये जो आईसी है ये भी मैं इसके अंदर लगाऊंगा। तो थोड़ी देर के लिए मैं इसे स्किप कर देता हूँ। सो फ्रेंड्स ये जो है मैंने अभी क्लीन कर दिया है और ये ब्रश के अंदर मैंने इसके क्लीनिंग के लिए आईपी सॉल्यूशन लिया है, उससे मैं इसको क्लीन कर रहा हूँ। डिशोल्डर वायर की हेल्प से मैंने इसे क्लीन किया है। और डिशोल्डर वायर भी देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए आप देख सकते हैं, ये मेरे पास जो है डिशोल्डर वायर है जिससे मैंने इसको क्लीन किया है। जितना भी इसके ऊपर शोल्डर है, जो शोल्डर सी पाल्स हैं वो रह जाती हैं, तो उसको क्लीन करने के लिए आप डिशोल्डर वायर का यूज कर सकते हैं। मार्केट में आपको अलग अलग टाइप की डिशोल्डर वायर मिल जाएंगी। तो आप जब तक 2-3 को यूज नहीं कर लेंगे तब तक आपको उसमें फ़र्क फील नहीं होगा। तो आप मार्केट से लेके आइए, ये आपको सस्ती भी मिल जाती हैं और महंगी भी मिल जाती हैं। तो देखिए आपको नज़दीक से मैं दिखा रहा हूँ। तो देखिए ये मैंने बिल्कुल है क्लीन कर दी हैं, जितनी भी यहाँ पर बॉल्स थी सारी मैंने साफ़ कर दी हैं। तो अब जो है मैं इसके ऊपर आईसी है वो लगाने वाला हूँ। आईसी लगाने के लिए सबसे पहले जो है हमें आईसी की जो पोजीशन है वो देख लेनी है। इसमें बीच में आपको कुछ ब्लैंक हैं आईसी में, जो ब्लैंक पॉइंट हैं उनको देख के आप आईसी को इसमें सेट कर सकते हैं। जिनमें हर एक पॉइंट में आईसी लगी हुई होती है तो उसमें आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। आईसी को सेट करें तो उसमें आप पहले जो डायरेक्शन है वो देख सकते हैं। तो देखिए ये जो हमारी आईसी है इस प्रकार से हम इसे लगाएंगे। इस प्रकार से ये जो है सेट होगी, इस प्रकार से। तो चलिए ये जो आईसी है मैं इसे लगा देता हूँ। लगाने के लिए इस पर थोड़ा सा हम शोल्डर पेस्ट है वो लगाएंगे। और अब जो है इसके ऊपर आईसी है वो रख देंगे। और इसको जो है हम चाहें तो थोड़ा सा सेट करके देख सकते हैं। थोड़ी सी हीटिंग करेंगे इसके ऊपर, जिससे जो हमारी हमने पेस्ट लगाई है वो पिघल जाएगी। और फिर उसके बाद जो है हमारी आईसी है अच्छे से लग पाएगी। तो देखिए मैं आपको पूरी प्रोसेस से अभी दिखा रहा हूँ जो हम यहाँ आईसी लगा रहे हैं। यहाँ पर आप इसमें यहाँ पर निशान भी देख सकते हैं, 3 इसमें निशान दिए गए हैं। यहाँ पर है, यहाँ पर है और इस तरफ है। तो आपको इनको देख के इनके अकॉर्डिंग जो है आईसी को सेंटर में सेट कर लेना है। देखिए जैसे अभी मैंने इसे यहाँ पर लगा दिया है। तो अब जो है मैं इसके ऊपर हीटिंग करने वाला हूँ। एयर है मैंने 2 पे रखी है। हीटर का जो टेम्परेचर है मैंने 380 के आसपास है वो रखा है। आप शायद सुन भी सकते हैं, आवाज़ है वो एयर की। वो वीडियो से यहाँ पर आपको शायद थोड़ी साफ नज़र ना आए, लेकिन जो एयर है वो मुझे इसके ऊपर लगानी है प्रॉपर।
नहीं तो आईसी है हिल जाती है और फिर उसकी पोल्स हैं ख़राब हो जाती हैं। तो इसलिए आपको थोड़ी सी दिखाई देगी, तो मैं कोशिश करता हूँ आपको इसके ऊपर मैं एक्स्ट्रा लाइट लगाता हूँ जिससे कि आप देख पाएँ। देखिए ये मेरे पास, इससे मैं यहाँ पर लाइट का काम ले रहा हूँ जिससे आप देखिए आईसी है देख सकते हैं। आईसी है वो हिलनी नहीं चाहिए, नहीं तो वो सही से नहीं लग पाएगी। अभी मैंने मुश्किल से इसे सेट किया है, मुझे लग रहा है कि लग गई है। चलिए इसको मैं अब थोड़ी सी हिलाकर देखने वाला हूँ, जिससे प्रॉपर हो जाएगा ये कि आईसी है हमारी लग गई है। इसको मैं थोड़ा सा घुमा देता हूँ ताकि मुझे भी थोड़ी सी मिल जाए स्पेस थोड़ा सा, इससे कि मैं इसे हिला पाऊँ। देखिए जो है आईसी मैंने हिला दी है, आईसी है वो लग चुकी है हमारी। तो बोर्ड को थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। यहाँ पर वीडियो मैं थोड़ी स्किप करने वाला हूँ और यहाँ पर ठंडा होने के बाद मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा। तो आईसी मैंने आपके सामने उतारी है और लगाई है। तो इसे प्लीज़ बहुत से दूसरी जो मेरे भाई हैं वीडियो बनाते हैं तो फेक वीडियो भी कह देते हैं उनको, प्लीज़ फेक ना समझे। आप यहाँ पर देख सकते हैं जंपर वायर से बैटरी लगी हुई है और ये मैंने आईसी है उतार के दूसरी आईसी लगाई है यहाँ पर। तो अभी मैं इसको थोड़ा स्किप कर रहा हूँ वीडियो को, बोर्ड को ठंडा होने देता हूँ। बोर्ड मैंने देखिए कहीं से भी ओपन नहीं किया है, ऐसे कैसे ये लगा हुआ है। फिर हम इसको ऑन करके देखेंगे और देखेंगे कि इसमें साउंड की प्रॉब्लम ठीक हुई है या नहीं हुई है। तो फ्रेंड्स छोटा सा स्किप कर रहा हूँ मैं। सो फ्रेंड्स जो हमारा फ़ोन है, फ़ोन नहीं जो हमारा मदरबोर्ड है, यहाँ पर हमने जो आईसी लगाई है वो भी हो चुकी है ठंडी। चलिए अब इसकी जो बैटरी है उसको मैं लगाता हूँ। जैसे यहाँ पर जंपर लगे हुए हैं तो इनको मैं जो है लगा देता हूँ। जो मैंने प्लस का यहाँ से जंपर हटाया था वो मैं दोबारा लगा रहा हूँ और फिर जो हम फ़ोन को अभी ऑन करेंगे। फ्रेंड्स मेरी वीडियो कैसे लगती हैं प्लीज़ ये कमेंट करके बताएं और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, इससे मुझे सपोर्ट मिलता है ताकि मैं आपके लिए अच्छी वीडियो बना पाऊँ। ट्रिपल शूट की वीडियो जो आपके काम आए ऐसी वीडियोज़ बनाने की कोशिश रहती है। और आने वाले टाइम में भी मैं अभी आपके लिए पर डे एक वीडियो बनाने की कोशिश करने वाला हूँ। हाँ उसमें मुझे हो सकता है कि ऐसे जैसे फॉल्ट्स होते हैं इस प्रकार की वीडियोज कम देखने को मिले डेली बनाने में, लेकिन कोशिश करूँगा जो भी मेरे पास फॉल्ट आता है उसको मैं आपके लिए उसकी वीडियो बना पाऊँ, चाहे वो चार्जिंग से रिलेटेड हो, चाहे वो माइक लगाने की हो। कुछ भाई होते हैं जिनको वो भी नहीं आता, ना ही उनको माइक लगाना आता है, ना ही उनको चार्जिंग जैक लगाने आते हैं। तो इस प्रकार की वीडियोज़ में मैं अभी कुछ टाइम में अपलोड करने की कोशिश करने वाला हूँ। डेली आपके लिए एक वीडियो अलग अलग मोबाइल फ़ोन्स की जो भी मेरे पास आएंगे लाने की कोशिश रहेगी। तो फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके लिए मैं ऐसी वीडियो लाने वाला हूँ। ये हमारा फ़ोन अभी ऑन होता है, तब तक मैं आपको कुछ और भी बता देता हूँ। जैसे मैं वीडियोज़ हैं काफ़ी कम डाल रहा हूँ ग्लास चेंज करने की या टच चेंज करने की, लेकिन आपको मैं बताऊं कि हमारे पास सारे तरह का काम है होता है। जैसे आप देखिए ये जो है मेरे पास, ये आप देख सकते हैं ये एक लिनोवो का सेट है और ये काफ़ी टूटा हुआ है, जैसा आप देख सकते हैं ये टूटा हुआ। तो ये इस प्रकार का काम है, इसको ठीक करना है वो भी हम करते हैं, तो आप वो भी मेरे पास ठीक करवा सकते हैं। तो देखिए फ़ोन है हमारा ऑन हो गया है और अब जो है इसे हम इसकी जो रिंगटोन्स हैं वही हम देख रहे हैं, बजा के देखते हैं। इसकी रिंगटोन्स हैं जो सीधा चलते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन में। तो देखिए अभी आवाज़ है वो आप यहाँ पर सुन पाएंगे। थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ और देखिए अब जो है यहाँ पर आप रिंगटोन की आवाज़ सुन सकते हैं। ये देखिए आप जो इसकी आवाज़ सुन रहे हैं, आप देख भी रहे हैं यहाँ पर अब आवाज़ आपको आ रही है।
एक रिंगटोन भी आपको मैं सुना देता हूँ, जिससे कि आपको भी कंफर्म हो जाएगा कि हाँ जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गई है। ये देखिए आप सुन सकते हैं, अब यहाँ पर आवाज़ आ रही है। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा जो फॉल्ट था इसका वो ठीक हो गया है। तो वीडियो आपको कैसे लगे प्लीज़ कमेंट करके बताएं, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपसे मिलूँगा अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और देखिए यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं ये हेडसेट, ये स्पीकर देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, स्पीकर पे क्लिक किया मैंने, आप आवाज़ सुन पा रहे हैं। तो फ्रेंड देखिए आवाज़ है वो आने लग गई है। रिसीवर में भी देखता हूँ आपको आवाज़ सुनाई दे रही नहीं, लेकिन जो रिसीवर है वो भी अब ठीक हो चुका है। जो पहले बिल्कुल नहीं आ रही थी अब इसमें आवाज़ आने लगी है। तो फ्रेंड्स मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के बाद बहुत बहुत शुक्रिया।